और स्वागत है आपका खबर आसनसोल में, स्पॉन्सर्ड बाय स्पर्स फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर स्कूल ऑफ कंपटीशन अंडर CBSE बोर्ड। मोबाइल हॉस्पिटल है सुल्तानचल वासियों की पसंदीदा स्टोर। सुप्रीम गारमेंट अब आसनसोल में। ओरिएंट स्टील इंडस्ट्रीज अब फर्नीचर मैन्युफैक्चर। हमजा कलेक्शन अपने ग्राहकों के लिए लेकर आए डेकोर वॉलपेपर एंड इंटीरियर डेकोरेशन के संग। आइए सीधे करेंगे खबरों की शुरुआत। आज बर्नपुर स्थित हीरापुर थाना में आगामी दुर्गा पूजा को मद्देनजर रखते हुए पीस कमेटी की ओर से एक मीटिंग बुलाई गई। DCP अभिषेक मोदी ने जानकारी देते हुए बताया कि इस मीटिंग में विभिन्न डिपार्टमेंट, काउंसिलर्स, पीस कमेटी मेंबर्स, चैंबर ऑफ कॉमर्स, स्टेक होल्डर्स, दुर्गा पूजा कमेटी के लोग उपस्थित थे। दुर्गा पूजा को लेकर इस मीटिंग में दिशा निर्देश दिए गए। वहीं दूसरी ओर इस बार दुर्गा पूजा में ट्रैफिक की व्यवस्था किस प्रकार की गई है इसकी जानकारी देते हुए ACP इप्सिता दत्ता ने क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। পুলিশ আপনাদের দিকে হাত বাড়িয়ে আছে, কোন ছোট ইনসিডেন্ট হলে আপনারা কিন্তু পুলিশকে খবর দেবেন, কন্ট্রোল রুমে দেখবেন। আমাদের যে অ্যাপ ব্যবহার করা হয় সেই অ্যাপের মধ্যে আছে, আপনারা যে কোনো সমস্যায় আমাদেরকে ফোন করবেন। কোনো সমস্যার যে কোনো সমস্যার সমাধান হওয়ার জন্য আমরা আপনাদের কাছে সবসময়। আগাম দুর্গা পূজা আর মহাবীর ঝান্ডা নিয়ে একটা পিস কমিটি মিটিং আজকে ডাকা হয়েছিল। এখানে আমাদের विभिन्न स्टेक होल्डर्स, विभिन्न डिपार्टमेंट, काउंसलर्स, पीस कमेटी मेंबर्स, चैम्बर ऑफ कॉमर्स, अनेक लोग एखे आज के एसो दुर्गा पूजा कमेटी मेंबर्स एस अनेक आलोचना हलो और सभी एश्योरेंस दिए कि यार दुर्गा पूजाते कोई को समस्या होना और सभी गवर्नमेंट गाइडलैंस मे चलो और पीस मेनटेन कर लॉ एंड अर्डर मेनटेन कर। আমাদের সিদ্ধান্ত এখানে ট্রাফিক নিয়ে, এখানে আখাড়ার রুলস অ্যান্ড রেগুলেশনস নিয়ে, ইমার্শন যে ডিসিপ্লিন আছে সেটা নিয়ে, পূজা কমিটি ডুজ অ্যান্ড ডোন্টস নিয়ে এটা সিদ্ধান্ত অনেকটাই বলা হয়েছে, সবই অ্যাগ্রি করেছেন আর আমার মনে হয় কোনো সমস্যা হবে না। নো এন্ট্রিটা আপনার বিকালবেলা থাকবে, বিকালবেলা মোটামুটি 7টা থেকে থাকবে আর এটা রাত্রি আমাদের 12টা পর্যন্ত জেনারেলি হয়। পরটা এটা চেঞ্জ হয়, এটা 12টা পরেও এটা কন্টিনিউ করবে, এটা অ্যাজ পার ক্রাউড কীভাবে হচ্ছে সেভাবে ডিপেন্ড করবে। এটা PAB আমার সব জায়গায় থাকবে, হেল্পলাইন নাম্বার এটা 112 আছে, এটা আমাদের সবসময় কাজ করে, এটা অ্যাভেলেবেল আছে। পুজোর জন্য আমরা যে ট্রাফিকের মেনলি বার্নপুর টাউন এবং হীরাপুরের জন্য তৈরি করছি সেটা হচ্ছে, ফার্স্ট হচ্ছে আমাদের যত গাড়ি আসবে ফ্রম ভগৎ সিং মোড় সেগুলো BNR দিয়ে ঢুকবে, BNR দিয়ে ঢুকে কোর্ট হয়ে গ্যালাক্সির পেছন দিয়ে চিত্রা গ্যালাক্সি মোড়ে উঠবে, সেখান থেকে সোজা স্কপ গেটের দিকে যেতে হবে, দিয়ে স্কপ গেট থেকে ইউটার্ন মেরে টুভার্স চিত্রার দিকে আসতে হবে। চিত্রার দিকে আসার পরে সেখানে পাঞ্জাবি পাড়া আছে, নিউ টাউন বাউন্ড বাসেস বা গাড়ি যেগুলো থাকবে সেগুলো কিন্তু পাঞ্জাবি পাড়া দিয়ে নিউ টাউন কাঠগোলার রাস্তা ধরে টুভার্স নিউ টাউন বেরিয়ে যাবে, আর যেগুলো ভগৎ সিং মোড়ের দিকে যেতে চায় সেগুলো স্কপ গেট থেকে ঘুরে সেগুলোও এসে আপনার চিত্রা মোড় থেকে ডান দিকের ফ্ল্যাঙ্ক ধরবে। বাঁদিকের ফ্ল্যাঙ্ক বন্ধ থাকবে, রবীন্দ্রনগর, রাধানগর প্লাস আপনার অগ্রণী আছে, যেহেতু অনেকগুলো চারটে বড় বড় পুজো আছে বাঁদিকের ফ্ল্যাঙ্কটা বন্ধ থাকবে। ওটা আমাদের চিত্রা মোড় থেকে ডান দিকের ফ্ল্যাঙ্ক ধরে ভগৎ সিং মোড় চলে যাবে। কোর্ট মোড় থেকে বিদ্যাসাগর স্ট্যাচুর রাস্তাটা বন্ধ থাকবে যাতে প্যারালাল ক্রিস ক্রস না হয়। আর বার্নপুর টাউনের জন্য বলতে চাই যে আমাদের ত্রিবেণী মোড় থেকে আপনার আপার রোড মোড় অবধি বন্ধ থাকবে, টু হুইলার্স অ্যালাউড থাকবে, কিন্তু ছোট গাড়ি মানে অ্যাভ থ্রি হুইলার্স অ্যাভ অ্যালাউড থাকবে না। যেহেতু বার্নপুরের টাউনের মধ্যে বার্নপুর বাসস্ট্যান্ড আছে তো সেক্ষেত্রে বলবো বার্নপুর বাসস্ট্যান্ড থেকে বাসেসগুলো বেরিয়ে আপার রোড মোড় হয়ে ভারতী ভবন দিয়ে মানে হসপিটাল মোড় হয়ে ঘুরে ভারতী ভবন দিয়ে বেরিয়ে ওরা স্টেশন রোড ধরবে, যে যাদের রাঙাপাড়া বা রিভার সাইডের দিকে যেতে হবে ওরা বাঁদিক ধরে নেবে, যাদের টুয়ার্স আসানসোল আসতে হবে ওরা ডান দিক ধরে স্টেশন রোড ধরে আসবে। তাছাড়া বাড়ি ময়দান থেকে আপনার বাড়ি ময়দানে একটা বড় পুজো হয় তো বাড়ি ময়দান থেকে প্রান্তিক ক্লাব অবধি আমাদের নো এন্ট্রি থাকবে। থানার সামনের রাস্তাটা খুব জ্যাম হয় তো সেটাও আমাদের আপনার যেটা থানা মোড়, থানা মোড় থেকে পুরানহাট মোড় অবধি বন্ধ থাকবে। ব্যাস পার্কিং আমরা কিছু কিছু ইয়ারমার্ক করেছি, ত্রিবেণীর মোড়ের যে গ্রাউন্ডটা আছে ওটাকে আমরা পার্কিং হিসেবে ইউজ করব।
কারণ আমাদের এদিকে নেতাজি এবি টাইপ অনেকগুলো বড় বড় পুজো আছে, তাতে লোকেরা ত্রিবেণীর গ্রাউন্ডে গাড়িগুলো পার্ক করে দিয়ে আসতে পারে, সেই জন্য আমরা ওই মাঠটাকে চুজ করেছি। তাছাড়া শাখা গ্রাউন্ড আছে, তাছাড়া আপনার বড় অফিসের সামনেও পাশেও একটা খালি জায়গা আছে, সেখানটাও আমরা ইউজ করতে পারি। আর নার্সিং বান থেকে যে গাড়িগুলো ঢোকে, মানে রূপডাঙ্গালের দিক থেকে সেইগুলোরও যেগুলো বেরোবে গাড়ি, সেগুলো আমরা ত্রিবেণীর দিকেই ডাইভার্ট করে দেবো। কোনো রকম গাড়ি আমরা ত্রিবেণী মোড় থেকে আপার রোড মোড় অব্দি অ্যালাউ করবো না। বক্ত চলা হ্যায় এক ছোটে সে ব্রেক কা। अपने यूनिक कलेक्शन के लिए पूरे सिर्पांचल में जाना जाने वाला हमजा कलेक्शन अपने ग्राहकों के लिए लेकर आ गया है कंप्लीट फैमिली स्टोर, जहां बच्चों से लेकर बड़ों तक के सभी लोगों के लिए है स्टाइलिश, कंफर्टेबल, अट्रैक्टिव एंड क्वालिटी प्रोडक्ट्स, वो भी अफोर्डेबल प्राइस पर। किड्स वेयर, जेंट्स वेयर, लेडीज वेयर, सभी कुछ। तो शॉपिंग करने जरूर आए हमजा कलेक्शन। नोट करें हमारा पता, ऑपोजिट आसनसोल हेड पोस्ट ऑफिस, जीटी रोड, आसनसोल। महिलाओं के समस्याओं के समाधान के लिए अब आसनसोल में शुरू हो गया है स्पर्श फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। यहाँ महिलाओं की जटिल से जटिल समस्याओं का सटीक इलाज किया जाता है। इसके अलावा विशेषकर इनफर्टिलिटी अर्थात बांझपन का निदान भी किया जाता है। ध्यान रहे, हमारे यहाँ अत्याधुनिक तकनीक द्वारा इक्सी करने की भी सुविधा उपलब्ध है। यहाँ ओटी में एचयू व हेपा फिल्टर सिस्टम है, जिससे ओटी का वातावरण स्वच्छ और पोल्यूशन मुक्त रहता है। यूट्रस में मां के गर्भाशय की तरह स्थिति रहती है। इसके अलावा अत्याधुनिक इक्सी मशीन, वर्ल्ड टॉप नॉच लेमिनर फ्लो के साथ बेंच टॉप इंक्यूबेटर, अब मेट्रो सिटी की सुविधा आपको करीब मिलेंगे। इसके अलावा हमारे यहाँ डॉक्टर स्वयं सोनोग्राफी करते हैं और रिपोर्ट तुरंत दिया जाता है। तो महिलाओं की कोई भी समस्या हो, उसके लिए संपर्क करें स्पर्श फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। हमारा पता है आविष्कार बिल्डिंग, थर्ड फ्लोर, जीटी रोड, आसनसोल। अपने घर के लिए बेटर प्राइस और बेस्ट क्वालिटी फर्नीचर की कर रहे हैं खोज, तो ओरिएंट स्टील इंडस्ट्रीज अ फर्नीचर मैन्युफैक्चरर प्रोवाइड कर रहा है अलमीरा, बेड, डाइनिंग टेबल, सोफा और दूसरे फर्नीचर्स। अट्रैक्टिव डिजाइन वाले फर्नीचर्स जो है टिकाऊदार और आरामदायक, सिर्फ आपके घर के लिए 0% इंटरेस्ट के साथ पाए फाइनेंस फैसिलिटी। नोट करें हमारा एड्रेस, नरसिंह बाग नियर बालाजी धाम, अपर रोड, बर्नपुर। कई सुविधाओं के साथ आने वाले स्मार्टफोन्स की करनी हो खरीदारी, तो मोबाइल हॉस्पिटल है सुल्तानचल वासियों की पसंदीदा स्टोर। ज्यादा एक्सचेंज वैल्यू, जीरो डाउन पेमेंट और 0% इंटरेस्ट के साथ एक्साइटिंग ऑफर्स, वो भी ऑनलाइन से कम प्राइस में। स्मार्टफोन्स ही नहीं, मोबाइल हॉस्पिटल में मिलेंगे स्मार्ट टीवी, टैब्स और अदर एसेसरीज। हमारा एड्रेस है ड्रीम ओसिस अपार्टमेंट, लोअर चेडांगा, आसनसोल। मेंस वियर की एक्सक्लूसिव शोरूम सुप्रीम गारमेंट अब आसनसोल में। मेंस के पसंद का खास ख्याल रखते हुए जीन्स, शर्ट, टी शर्ट, ट्राउजर, जैकेट, ब्लेजर और शूज के अलावा और भी बहुत कुछ सिर्फ सुप्रीम गारमेंट में, जो कि है पॉकेट फ्रेंडली फॉर एवरी मैन। हमारे यहाँ 2500 या 2500 से ऊपर की खरीदारी करने पर आप ले सकते हैं लकी ड्रॉ में हिस्सा, जिसके विजेता को मिलेगा एक चमचमाती हुई स्कूटी। तो आज ही आए हमारे यहाँ। नोट करें हमारा एड्रेस, टीपी मार्केट नियर टेक्नो कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स, आसनसोल। कम बजट में बनाएं अपने सपनों का घर, डेकोर वॉलपेपर एंड इंटीरियर डेकोरेशन के संग ऑल टाइप ऑफ फर्नीचर, फॉल सीलिंग, मॉड्यूलर किचन, वैरायटीज ऑफ वॉलपेपर के साथ ही साथ यहां आपको मिलेंगे एक से बढ़कर एक फ्लोरिंग और इंटीरियर डेकोरेशन के सामान। स्टार्टिंग प्राइस ₹500 ओनली। चाहे हो नया घर या फिर लाना चाहते हैं पुराने घर में कुछ नयापन, तो आज ही हमारे यहाँ आए। नोट करें हमारा एड्रेस, जयंती इनक्लेव अपकार गार्डन नियर मीट वेस्ट हॉस्पिटल, जीटी रोड, आसनसोल। कॉन्टैक्ट नंबर 6294940064। है परेशान अपने बच्चे का फ्यूचर लेकर और कराना चाहते हैं उनका एडमिशन एक बेहतरीन इंग्लिश मीडियम स्कूल में, तो चले आइए स्कूल ऑफ कंपटीशन अंडर CBSE बोर्ड। कंप्यूटर, लाइब्रेरी, ऑडियो विजुअल, इंडोर एंड आउटडोर गेम्स के अलावा और भी कई सारी को करिकुलर एक्टिविटीज, साथ ही एक्सपीरियंस्ड एंड एडुकेटेड टीचर्स, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जैसी कई सुविधाएं।
हमारे यहाँ एडमिशन अभी चल रहा है, तो आज ही आए स्कूल ऑफ कॉम्पिटिशन। हमारा एड्रेस है कालाझरिया रोड, सेंट्रल पार्क, बर्नपुर। इंजीनियरिंग कॉलेज में नेशनल लेवल मॉडल कंपटीशन कम एग्जीबिशन का आयोजन किया गया। एडवाइजर डॉक्टर शिवचरण पुरी ने जानकारी देते हुए बताया कि इस इवेंट में बच्चे अपने इनोवेशन एवं स्किल्स को दर्शाएंगे। इसके अलावा ई वेस्ट मॉडल का इनॉग्रेशन भी किया गया। इस कार्यक्रम में CMERI दुर्गापुर, NIT दुर्गापुर के जजेस एवं ECL के जनरल मैनेजर मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित थे। We are very much proud of the students, this group of students. They are really doing hard work and they are working here in the evening on the weekend and also on the after the end of the academic curriculum of each and every day. So this we are going to upgrade this work with some more features in upcoming days, and it will take 3 or 4 months to make it work in full placement. So this is Sub Kumar, leader, team leader of this project. He is from second year, third year EC students, and he is taking the role of the responsibility and pain of all the works mostly for designing this particular model. So please say something about I'm comfortable in Hindi, so हम हिंदी में भी बोलना पसंद करेंगे, क्योंकि प्रोजेक्ट मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल था। और बिना सेकेंड ईयर जो मेरे इतने सारे मेंबर्स हैं और थर्ड ईयर, उनके बिना ये पॉसिबल भी नहीं था। आई एम जस्ट लाइक अ ब्रेन और ये लोग इस बॉडी पार्ट्स की तरह थे। हम लोग को बस वेस्ट मटेरियल मिल रहा था और हम लोग उसी को यूज़ कर करके कहीं ना कहीं यूज़ कर ले रहे थे। ख़राब था उसको ठीक किए, बस हम चाह रहे थे वेस्ट को बेस्ट कैसे बनाया जाए। जितना भी मिला रोबोट को तैयार किया, फंक्शनलिटी डाला, AI तक को इंटीग्रेट किया है। ये एक ऐसा कॉन्वर्सेशनल रोबोट है जिसके साथ बात बात कर सकते हैं, राय ले सकते हैं। ना ही ये कोई चैट GPT से जुड़ा हुआ है, ना ही कोई बार्ड AI इवेंट कुछ नहीं किया। প্রতি বছরে হয়, মানে আসানসোল কর্পোরেশনের পক্ষ থেকে প্রতিটি অঞ্চলে এই ট্যাবলোগুলো ঘুরে শারদীয়ার প্রতি শুভেচ্ছা জানায়, যাতে সবাই শান্তিপূর্ণ পরিবেশে নিজে আনন্দ করে অপরকে আনন্দ করার সুযোগ দেয়। এটা কর্পোরেশনের একটা প্রচার। পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা সবই, ডেঙ্গু শুধু নয়, ডেঙ্গু তো রয়েছে, তাছাড়া আমাদেরকে সমাজে থাকতে গেলে সমাজ একটু যাতে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন থাকে সেটাও মানুষকে সচেতন। খালি কর্পোরেশন স্টাফরাজ গিয়ে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন করবে সেটা তো হয় না, মানুষকে এটা নিজেদেরকে দেখতে হবে। মানে আমার বাড়ির দরজাটা আমাকে দেখতে হবে, আমি কর্পোরেশন দিয়ে করে গেলে তারপর আমাদেরকে দেখা উচিত। आज की खबरों में बस इतना ही। अपने आसपास की ताज़ा खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। आसनसोल नगर निगम के तत्वाधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो, औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है।